Good morning students, welcome to the science class and today we will do the revision of chapter number 6, safety and first aid. So dear students, we all know that accidents can happen anytime if we are not careful and the injuries may be from road accidents, fire shock, animal bites and other reasons. Most of the accidents take place either on roads, at home or from fire. Therefore, one must be very, very careful and should follow the safety rules to avoid these accidents. Means to avoid the accidents, we should be very, very careful when we are crossing the road or we are at home or if we are doing some work related to fire. It is also necessary that we should know about the first aid to be provided to the accident victims so that the injured person condition can be improved from being worsened. तो अगर by chance accidents हो भी जाते हैं तो हमें उस condition में ये पता होना चाहिए कि हम उस person को क्या first aid देंगे ताकि हम उसकी हालत को और ज़्यादा ख़राब होने से बचा सकें. Now here are some of the safety rules that we should follow on road. So the first one is, before crossing the road, check properly that no vehicle is coming from either direction. So when you are crossing the road, check to your right and to your left, both the sides, that no vehicle should be coming from either direction. So what should we do? We should first check to the left, then to the right, and again to the left, and then we should cross the road. Then the second one is, cross the road at zebra crossing. If there is no zebra crossing, then make sure that there is no traffic from either side. तो हमें जनरली रोड ज़ेब्रा क्रॉसिंग से ही क्रॉस करना चाहिए. बाई चांस अगर ज़ेब्रा क्रॉसिंग नहीं है तो आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप फर्स्ट पॉइंट फॉलो करें. मीन्स चेक टू योर लेफ्ट देन राइट एंड देन चेक टू योर लेफ्ट एंड देन क्रॉस द रोड. In the big cities, subways and pedestrian bridge are there. So, if possible, use a subway or the pedestrian bridge to cross the road. It is the safest way of crossing the road. तो subway क्या होता है? Sub का मतलब नीचे. तो road के नीचे अगर कोई रास्ता जा रहा है तो that is known as subway. And pedestrian bridge is, pedestrian मतलब पैदल चलने वाले लोग. And bridge मतलब पुल. तो सड़क के ऊपर जब कोई पुल बनाया जाता है उन लोगों के लिए जो पैदल चल रहे होते हैं तो उसको हम पेडेस्ट्रियन ब्रिज बोलते हैं. तो अगर पॉसिबल हो या तो सबवे का यूज़ करें या फिर पेडेस्ट्रियन ब्रिज का यूज़ करें रोड को क्रॉस करने के लिए. एंड दीज कुड बी सीन इन द मेट्रोपॉलिटन सिटीज़. देन द नेक्स्ट पॉइंट इज़, नेवर प्ले ऑन द रोड. तो अगर हमें आउटडोर गेम्स खेलने हैं तो उसके लिए पार्क्स होते हैं या फिर हमारे घर में जो आंगन है हम वहाँ पे खेल सकते हैं. वी शुड नेवर प्ले ऑन द रोड बिकॉज इफ़ वी विल प्ले ऑन द रोड सम व्हीकल मे मस्ट बी मूविंग एंड वी मे मेट एन एक्सीडेंट. एंड द लास्ट पॉइंट इज, रीड द रोड साइंस प्रॉपरली एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड द इंफॉर्मेशन दे इम्पार्ट. सो व्हेन वी आर मूविंग ऑन द रोड वी सी डिफरेंट रोड साइंस. It is very compulsory that we should have the information about those road signs and we should follow them because they help us to avoid accidents. Next are the safety rules at home. So most of the accidents occur at home due to our negligence. Certain safety rules are given here that we should follow at home. So the first one is, keep your toys, books or other belongings on their proper place. Do not scatter them on the floor. They can hurt someone. तो हमारी जो books होती हैं, toys होते हैं और भी दूसरे material होते हैं उनको ज़मीन पर फैला के नहीं रखना चाहिए. Because if somebody is moving in a hurry, तो क्या होगा, उसके पैर में चोट लग सकती है. So it is important कि हम जो चीज़ यहाँ से उठाते हैं उसे वापस अपने place पर रख दें. Then the next point is, never play on the stairs, terrace or other elevated places because falling down from there may cause severe injuries. तो हमें जब भी खेलना है हम पार्क में जाके खेल सकते हैं, अपने घर के आंगन में खेल सकते हैं, किसी खुले मैदान में खेल सकते हैं. कभी भी हमें टेरेस पे मतलब अपनी छत पे, सीढ़ियों पे या कोई भी जो एलिवेटेड प्लेसेस बने होते हैं उस पर नहीं खेलना चाहिए. क्यों? क्योंकि वहाँ पे ऐसे अगर हमारा पैर स्लिप होता है और हम गिर जाते हैं या छत पे खेल रहे हैं तो वहाँ से गिर जाते हैं तो
तो हमें जो चोट लगेगी वो बहुत ही सीवियर हो सकती है. देन द थर्ड पॉइंट इज कीप द बाथरूम क्लीन, डू नॉट लीव वाटर विथ सोप और डिटर्जेंट ऑन द फ्लोर. बाथरूम इंजरीज आर वेरी फेटल. तो जब हम बाथरूम यूज़ करते हैं तो हमें वहाँ पे सोप या फिर डिटर्जेंट ज़मीन पे फर्श पे वहाँ पे छोड़ के नहीं आना चाहिए. क्यों? क्योंकि इससे जो फ्लोर है वो बहुत ज़्यादा स्लिपरी हो जाएगा और नेक्स्ट जो भी पर्सन जा रहा है वहाँ पे उसे यूज़ करने के लिए वो गिर सकता है. एंड बाथरूम इंजरीज आर वेरी फेटल. वो आपके बैक बोन में बहुत ज़्यादा चोट दे सकती हैं या आपके सर में चोट लग सकती है. इससे जो भी सर्कमस्टेंसेस हैं वो बहुत ही ज़्यादा सीरियस भी हो सकते हैं. सो वेन एवर वी आर यूजिंग द बाथरूम वी शुड प्रॉपरली क्लीन इट एंड देन वी शुड कम आउट. द नेक्स्ट पॉइंट इज नेवर प्ले विथ शार्प ऑब्जेक्ट्स लाइक नाइफ ब्लेड्स एक्सेट्रा. प्लेइंग विथ दीज ऑब्जेक्ट्स कैन हर्ट यू एंड कॉज टिटनेस. तो जब हम खेलने की बात आती है तो कभी भी हमें नाइफ है ब्लेड है या और भी जो दूसरे ऑब्जेक्ट्स होते हैं शार्प ऑब्जेक्ट उनके साथ नहीं खेलना चाहिए. क्यों? क्योंकि एक तो ये आयरन के बने होते हैं, दूसरा ये शार्प होते हैं. अगर बाय चांस आपके चोट लग जाती है इन ऑब्जेक्ट्स से तो आपको टिटनेस भी हो सकता है. सो दैट इज़ वाई वी शुड अवॉइड यूजिंग दीज ऑब्जेक्ट्स एज मच एज पॉसिबल. अगर हमें ये ऑब्जेक्ट्स यूज़ करना है तो बेटर होगा कि हम अपने किसी बड़े की किसी एल्डर पर्सन की हेल्प ले लें. एंड द लास्ट पॉइंट इज इन केस ऑफ अ गैस लीक ओपन ऑल द डोर्स एंड विंडोज ऑफ योर होम. डू नॉट स्विच ऑन द लाइट्स. इन्फॉर्म योर एल्डर्स इमीडिएटली. कॉल अ मैकेनिक टू रिपेयर द लीक. एंड बाई चांस अगर गैस लीक का केस हो जाता है हमारे घर में और हमें इसके बारे में पता लग जाता है तो सबसे पहले हमें क्या करना है, डोर्स और विंडोज़ को ओपन कर देना है. उसके बाद में किसी बड़े को जाकर के इसकी इन्फॉर्मेशन देनी है. प्लस लाइट्स का यूज़ हमें नहीं करना, हमें लाइट स्विच ऑन नहीं करनी. इससे क्या होगा, वहाँ पर स्पार्किंग होगी और स्पार्किंग की वजह से किचन में या जो भी एरिया है जहाँ पे गैस लीक हो रहा है वहाँ पे आग लग सकती है. सो वी शुड नॉट ओपन द लाइट्स एंड वी शुड ओपन ऑल द डोर्स एंड विंडोज एंड वी शुड कॉल अ मैकेनिक टू रिपेयर द गैस लीक. दैट्स ऑल इन दिस वीडियो फॉर टुडे. थैंक यू. हैव अ नाइस डे.